दोस्तों आपके फोन का जो स्पीकर का आवाज है उसे आप 500 गुना तक तेज कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों होता क्या है कि जब हम नया नया फोन लेकर आते हैं तो उस वक्त तो हमारे फोन के स्पीकर से बहुत ही तेज साउंड निकलता है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी में साउंड निकलता है। लेकिन जैसे जैसे हमारा फोन पुराना होते जाता है वैसे वैसे हमारे फोन के स्पीकर का साउंड दब जाता है। तो आज के इस वीडियो में आपको दो ऐसे सीक्रेट ट्रिक बताऊंगा जो कि पहले के मुताबिक से भी ज्यादा आपका जो है वो साउंड देने लगेगा। फोन जितना नया में आवाज देता था उससे भी ज्यादा यानी कि 500 गुना तक आप तेज कर सकते हो अपने फोन की आवाज को। तो कैसे करना है आप इस वीडियो को लास्ट तक देखो और वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पे सेट कर लेना। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कमेंट सेक्शन में आकर और आप जो है वो नाइस वीडियो जरूर लिख देना। दोस्तों यहाँ पर आकर कमेंट कर देना नाइस वीडियो, ठीक है। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आपका जो फोन का आवाज है वो 500 गुना तक तेज हो सकता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फोन में इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा, जो कि मैंने इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। वहां से आसानी से अपने फोन में इस ऐप को आप इंस्टॉल कर सकते हो। तो जैसे आप इस ऐप को अपने फोन में ओपन करोगे तो यहां पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहां पर लिखा हुआ है क्लीन स्पीकर। दरअसल दोस्तों होता क्या है कि जब हम नया नया फोन लेते हैं तो हमारा जो फोन का स्पीकर है वो बिल्कुल नया होता है, ठीक है, बिल्कुल साफ रहता है। लेकिन जब हम अपने फोन पॉकेट में रखते हैं, कहीं पर लेकर जाते हैं तो हमारे फोन के स्पीकर में डस्ट जम जाता है, पानी चला जाता है, पसीना चला जाता है, जिसके बाद उसका जो छेद होता है, उसका जो होल होता है वो जाम हो जाता है, ठीक है, वो मतलब कि भर जाता है, जिसकी वजह से हमारा फोन का जो साउंड है वो दब जाता है दोस्तों, ठीक है, पहले के मुताबिक कम आने लगता है। तो आपको यहां पर क्या करना है, अपने फोन के स्पीकर को साफ करने की जरूरत है, लेकिन उसके लिए आपको अपने फोन को खोलना नहीं है। यहां पर बस आपको इस ऐप के अंदर आ जाना है और यहां पर क्लीन स्पीकर पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे आपके फोन के स्पीकर से अलग अलग टाइप का फ्रीक्वेंसी निकलेगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, जैसे ही आप इसे स्टार्ट करोगे आपको अपने फोन का आवाज को तेज कर लेना है, पूरा फुल कर देना है, ठीक है। और आपके फोन से ये जो है वो अलग अलग स्पीकर से जो आवाज निकलेगा, वाइब्रेट करेगा, जिसके बाद जो भी आपके स्पीकर में डस्ट चला गया होगा, पसीना जम गया होगा, वो सब बाहर निकल जाएगा दोस्तों। लेकिन यहां पर आपको एक काम करने की जरूरत है, जैसे कि अगर आपका फोन का स्पीकर नीचे है तो आपको इस तरह से अपने फोन को रखना है, ठीक है। अगर इस साइड में है, इधर मान लीजिए साइड में आपका फोन का स्पीकर है तो इस तरह से आपको रखना है, मतलब कि जिस तरफ आपका स्पीकर है उस तरफ अपने फोन को झुका कर रखना होगा, ताकि जो भी डस्ट है वो निकलने में आसानी हो जाए और मतलब बहुत जल्द जो है वो निकल जाए। तो इसे आपको पूरा भर देना होगा। देखिए यहाँ पर ये जो है भर रहा है तो ये फ्रीक्वेंसी निकलता है, आपका जो है वो स्पीकर जो वाइब्रेट करता है, जो भी डस्ट है वो सब बाहर निकल जाता है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ना क्लीनिंग। तो चलिए हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहां पर दोस्तों देख सकते हो कि ये कंप्लीट हो चुका है और यहां पर लिखा हुआ आ गया इज इट रिपेयर्ड। तो यहां पर आपको दो ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट और यस का। लेकिन आपको यस नहीं करना है, आपको रीस्टार्ट करना है, क्योंकि आपको कम से कम 3 बार इसी चीज को करना होगा, ठीक है। जब 3 बार आप कर लोगे, 3 से 4 बार, तो आपका जो फोन का स्पीकर है वो पूरी तरह से साफ हो जाएगा, बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएगा दोस्तों। जैसा नया आपका फोन आता है ना उस तरह से हो जाएगा। बस इसे आप 3 से 4 बार कर लेना। यहां पर रीस्टार्ट करोगे फिर से ये स्टार्ट हो जाएगा, थोड़ा बहुत ऐड दिखाता है, ठीक है। तो अब यहां पर आपको अगला जो ट्रिक लगाना है, जैसे कि आपका जो आवाज है वो नया का जैसा हो गया है, लेकिन उससे भी अगर तेज करना है, नया से भी ज्यादा मतलब कि आवाज करना है, तो उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन और अपने फोन में इंस्टॉल करना होगा, जो कि मैंने इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। वहां से आप इन दोनों ऐप को आप इंस्टॉल कर सकते हो अपने फोन में, ठीक है। तो अब यहां पर जैसे आप इसे ओपन करोगे यहां पर आपको सेटिंग का एक ऑप्शन दिखेगा। बस आपको क्या करना है, सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक करना है और आ जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद यहां पर मैक्सिमम अलाउड बूस्ट का एक आपको ऑप्शन मिलेगा। बस आपको क्या करना है, मैक्सिमम अलाउड बूस्ट पर आपको क्लिक करना है। तो ये पहले से आपके फोन में रहेगा 80% पर सेट रहेगा, यहां पर इस पर सेट रहेगा। लेकिन आपको क्या करना है, 60% पर आपको इसे सेट कर छोड़ देना है, ठीक है। और उसके बाद सिंपल बैक करेंगे। बैक करने के बाद यहां पर ये जो वॉल्यूम है इसे आपको फुल कर देना होगा, फुल कर देंगे। और उसके बाद ये जो बूस्ट है इसी से आपका जो आवाज है वो तेज होगा। लेकिन यहां पर आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फोन में किसी
किसी भी एक गाना को बजा लेना है, किसी भी गाना को प्ले कर लेना है और प्ले करने के बाद आपको इसे 20% से शुरू कर देखते रहना है। ठीक है, 20% पर अगर आपके फोन से आवाज ज्यादा आने लगा तो आपको जरा सा भी नहीं बढ़ाना होगा। ठीक है, अगर 20% से नहीं आ रहा है तो यहां पर 30% आप कर सकते हो, मतलब कि आपके फोन का स्पीकर का जितना कैपेसिटी है उतना ही आपको यहां पर करना है। मान लीजिए कि 30% पर अगर अच्छा साउंड आ रहा है तो आपको 40-50 करने की जरूरत नहीं है, और 50 से तो आप नीचे ही रखना। ठीक है, 50% से आप नीचे रखना, यानी कि 45 रख सकते हो, 50 तक रख सकते हो, लेकिन इससे ऊपर मत करना, क्योंकि आपका जो फोन का स्पीकर है वो फट सकता है। ज्यादा कैपेसिटी नहीं होता है हमारे फोन का स्पीकर का, इसी वजह से हमारा जो फोन का स्पीकर है वो फट सकता है। तो इसे आप 40 से 50% तक रखना, और उसके बाद आप देखना कि जब भी कॉल आएगा या फिर आप मूवी देखोगे, गाना बजाओगे, तो बिल्कुल मतलब कि इतना ज्यादा साउंड निकलेगा ना, इतना ज्यादा वाइब्रेट करेगा आपका फोन जब कोई भी सॉन्ग प्ले होगा तो लगेगा कि मतलब कि हाँ भाई कोई बॉक्स वगैरह बज रहा है। ठीक है, तो एक बार जरूर ट्राई करना। उम्मीद करता हूं कि आपको ये दोनों ट्रिक काफी अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ।